Hello class, how are you all? I hope you all are doing good. So students, welcome once again to your maths class. I, Achal Singh, welcoming you all once again to your maths class. So students, in our previous session, we have completed chapter number 13 that was time. Now, we are going to start with the next topic, that is geometry. Okay, so that is chapter number 14. Okay, so before starting the topic, I'll just give you some of the introduction and of the important topics, important points that we have done. Okay, so that we are going to do in this topic. Okay, so first of all, just try to properly name the heading and the chapter number in your notebooks. So first of all, write the heading properly. That is like this, chapter 14, okay, or you can just write it in the capital letter, it will be better, so write it like this, chapter 14, okay. Topic is geometry. G E O. That will be G E O M E T R Y, geometry. So this is the new topic that we are going to start today. That is geometry. So topic is geometry. So there are certain points that we cover under this topic, geometry. So before starting the topic, okay, before starting with the explanation of the sums, before doing the practicals, so there are certain points that you must know, okay, so that it will be easy for you to understand the concept of geometry. So what is geometry? Okay, but suppose chhodiye topic se pehle dekhiye, what is geometry? Okay, geometry means all the figures, whether it is in any shape. Okay, geometry means this is also a figure, straight hai, okay. The earring I am wearing, that is in circular shape. So all the things that is around you are in some kind of a shape. Kuch na kuch shape mein honge, okay. This is in shape of a rectangle, okay. So bahut sari shapes hain jo aapko apne agal bagal agar aap dhyan denge, you will find several shapes around you. So all these are the geometrical figures. So all these are the geometrical figures. Okay, so figures kya hoti hai? Geometrical figures kya hoti hai? Koi bhi shape. Okay, so that will come under the geometry topic. Okay, so starting with the first one. Okay, so first hum pehle baat karenge. So there are three terms jiske saath hum ikatthe chalenge. That is the line. Second is line segment, and the third one is the ring. अब आप कहोगे मैम तीनों तो एक जैसी ही होती है, line, line segment और ray. इसका मतलब क्या है? So but there is बेटा lots of difference between these three. इसके बीच में बहुत बड़ा difference है, और अगर आपने वो difference नहीं किया, so your question will be considered totally wrong. Okay, so let's start with the first, that is a line. Line means, okay, I'll just explain you with the help of a diagram. First of all, I'm explaining the line. What is line? Line kya hoti? This is a line. A arrow will be denoted. The line will be denoted with the two arrows from the both sides. Jo line hai, usko hum दो एरो से डिनोट करेंगे फ्रॉम द बोथ साइड्स. सो दिस इज अ लाइन. ओके, सो दिस इज अ लाइन. ओके, द इम्पॉर्टेंट थिंग इज दिस एरो. लाइन में हमेशा टू एरोज आप डिनोट करेंगे. सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दीज टू एरोज? दीज टू एरोज मीन्स दैट दे आर एक्सपेंडिंग फ्रॉम द बोथ साइड. मतलब ये इधर से भी बढ़ रही है, ये इधर से भी बढ़ रही है.
अगर आप इसके साथ ये दो एरोस नहीं लगाओगे या पॉइंट लगा दोगे सो दैट सीक्रेट क्या लगेगा दैट वे कि ये यहीं पे खत्म होगी. बट द इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज अ डैश अ लाइन हैज नो एंड पॉइंट. लाइन का कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता, वो बस घूमती ही रहती है. ठीक है, लाइन कभी भी खत्म नहीं होती. सो दैट अ थिंग दैट नेवर एंड्स, अ लाइन दैट नेवर एंड्स इज मतलब जो एक कभी खत्म ना होने हो दैट इज अ लाइन. अ लाइन हैज नो एंड पॉइंट. ओके, ये एरो डिनोट्स करती है दैट इट इज एक्सपेंडिंग फ्रॉम द बोथ साइड. इट इज गेटिंग एक्सपेंडेड फ्रॉम द बोथ साइड. वो इधर से भी बढ़ रही है, इधर से भी बढ़ रही है. ओके, अ लाइन हैज नो एंड पॉइंट. ओके, बट इसके ऊपर हम क्या इसको नेम दे देंगे, ए और बी. यहाँ पे आप दो पॉइंट लगा के इनको लाइन ए बी, अगर आप इसको नेम देना व्हाट इज द नेम ऑफ दिस लाइन, यू विल से लाइन ए बी. बट रिमेंबर ये ए और बी ये इसके एंड पॉइंट्स नहीं है. दीज आर नॉट द नेम ऑफ, दीज आर नॉट द एंड पॉइंट्स ऑफ द लाइन, दीज आर द जस्ट नेम ऑफ द लाइन. अगर आप जैसे कोई बेबी पैदा होता है तो उसका नेम रखते हैं, तो वैसे ये जो लाइन है इसका भी कोई ना कोई नेम तो होगा. सो दिस ए बी इज द नेम ऑफ दिस लाइन. ओके, दिस ए बी इज द नेम ऑफ द लाइन. ओके, सो आप अगर कभी भी इट इज टोल्ड टू यू दैट यू हैव टू मेक अ लाइन, अगर आपसे बोला जाए कि आपको लाइन बनानी होगी तो आप बोलोगे लाइन ए बी, यू विल से लाइन ए बी. बट ये ए और ये बी जो लिखा है दिस इज नॉट द एंड पॉइंट. सो एक चीज हमेशा याद रखिए, द लाइन हैज नो एंड पॉइंट. ओके, अब नो एंड पॉइंट क्यों? आई जस्ट गिव एन एग्जाम्पल ऑफ लाइन ऑफ इक्वेटर. जो लाइन ऑफ इक्वेटर है हमारी, जो हमारी अर्थ को टू पार्ट्स में डिवाइड करती है. अर्थ इज इन राउंड शेप. ओके, आई जस्ट शो यू एन एग्जांपल. अर्थ इज इन दिस ओवल शेप, नॉट राउंड. ओके, तो इसके अर्थ के बीच में से एक लाइन पास करती है. लाइन पासिस थ्रू द फ्रॉम विद इन द अर्थ, दैट इज नोन एज द लाइन ऑफ इक्वेटर. और ये जो सबसे हॉटेस्ट, और जहां जहां से लाइन ऑफ इक्वेटर पास करती है वो एरिया सबसे गर्म सबसे ज्यादा गर्मी होती है वहां पे. सो दिस लाइन ऑफ इक्वेटर हैज नो एंड पॉइंट. ये सर्कुलर घूमती रहती है. ठीक है, इसका कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता. ओके, अ लाइन हैज नो एंड पॉइंट, बट यू आर गोइंग टू गिव अ नेम टू द लाइन. आपको एक लाइन के लिए नेम है जो देना ही होगा. ओके, इन द ज्वाइनिंग फिगर, गई फ्रॉम योर बुक आई एम जस्ट रीडिंग दैट. इन द ज्वाइनिंग फिगर ए बी इज अ लाइन. A line can be extended to any length on both sides. It has no end point. Okay, देखिए, a line can be extended to any length on both sides. Line हो किसी भी जितनी भी दूर तक है ले जा सकते हैं, उसको जितनी भी चाहे आप extend कर सकते हैं. It has no end points. A line has no end points. A line has no length. इसकी कोई particular length नहीं होती line की. Sometimes a line is represented by a small letter, say as L. Okay. So this is a line. Okay, a line has no end point. Next is types of lines. अब देखिए lines की types क्या होती है. There are certain types of line. There are certain types of lines. There are certain types of lines. तो types कौन कौन सी है देखिए. The first one is स्ट्रेट लाइन. जो ये सीधी लाइन होती है, दिस वन और दिस वन, जो ऐसे सीधी हो या ऐसे हो, बिल्कुल सीधी. सो दीज आर स्ट्रेट लाइन्स. दीज आर एस टी आर ए आई जी एच टी. दीज आर स्ट्रेट लाइन्स. दीज आर स्ट्रेट लाइन्स. ओके, तो अभी हमने जैसे अभी हम इसको लाइन सेगमेंट और रे को आप भूल जाइए थोड़ी देर के लिए. अभी हम सिर्फ लाइन की बात कर रहे हैं. सो लाइन हैज नो एंड पॉइंट. नो एंड पॉइंट. नो लेंथ. ओके, लाइन की कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता, कोई भी लेंथ नहीं होती. And it can be extended to any length. इसको कितनी भी दूर तक extend आप कर सकते हो. Okay? Now
टाइप्स ऑफ लाइंस हम कर रहे थे, अ लाइन बिल्कुल सीधी और चाहे वो ऐसे चाहे वो कॉलम फॉर्म में हो या रो फॉर्म में हो. सो दीज आर द स्ट्रेट लाइंस, दीज आर स्ट्रेट लाइंस. ओके, नेक्स्ट दिस इज स्लांटिंग लाइंस, दिस इज स्लांटिंग लाइंस, एस एल ए एन टी आई एन जी, स्लांटिंग लाइंस. सो दिस इज द स्लांटिंग लाइंस. ओके बेटा, जब आप स्कूल में नए नए फर्स्ट टाइम स्कूल गए थे तो आपने देखा होगा जब आपके टीचर्स जब आपने लिखना सीखा था तो सबसे पहले मैं आपको क्या करवाते थे मैम, स्ट्रेट लाइंस, स्लांटिंग लाइंस, ये सब करवाते थे ना मैम. सो दीज आर दोज वन ओनली. ठीक है, तो जैसे आप करते थे, सोचिए कि आप वापिस से प्री नर्सरी में पहुंच गए. ओके, सो दीज आर द स्ट्रेट लाइंस एंड दीज आर द स्लांटिंग, जो स्लांटिंग वे में होती है. ठीक है, जो टेढ़ी होती है थोड़ी सी, दीज आर द स्लांटिंग लाइंस. थर्ड वन इज द कर्व्ड लाइंस, थर्ड वन इज कर्व्ड लाइंस. ओके, कैसी भी शेप में हो, सो दीज आर कर्व्ड लाइंस, दीज आर कर्व्ड लाइंस. ओके, कर्व मींस जो कुछ भी शेप में हो, जरूरी नहीं है कि सिर्फ यही हो, ऐसी भी हो सकती है. अ लाइन, मैंने आपको बोला लाइन, इट डजंट मीन कि ये इसी शेप में, लाइन थोड़ी टेढ़ी भी हो सकती है, बट इट इज कैन बी, बट इट हैज नो एंड पॉइंट. ठीक है, ऐसे भी, दिस इज ऑल्सो कर्व लाइन. ओके, दिस इज ऑल्सो कर्व लाइन. ओके, कर्व हो जो मर्जी, दैट मीन्स इट इज अ लाइन. ओके, कोई भी लाइन हो सकती है, वेदर इट्स अ स्ट्रेट लाइन, वेदर इट्स अ स्लांटिंग लाइन, वेदर इट्स अ कर्व लाइन, बट ऑल दीज आर द टाइप्स ऑफ लाइन ओनली. बट ये सब लाइन्स की ही टाइप है, ऑल दीज आर द टाइप्स ऑफ लाइन्स. ओके, सो नाउ वी विल रिपीट दिस टॉपिक वन मोर टाइम सो दैट द कंसेप्ट ऑफ लाइन इज क्लियर टू यू ऑल. द फर्स्ट वन इज लाइन. द थिंक अबाउट द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स अबाउट द लाइन इज दैट इट हैज नो एंड पॉइंट, इसका कोई एंड पॉइंट नहीं होता, ये इट जस्ट कीप्स ऑन एक्सटेंडिंग फ्रॉम द बोथ साइड्स, नो लेंथ. A line has no definite length. Third is, this is a figure, this is showing the line, that you can name a line. Now, line ko name de sakte ho, but you can't say ki ye yahi A aur B jahan likha hai wahi khatam hoti hai, you can't say this. Okay, so it will be extending from the both the sides. Okay, next is the types of lines. So there are various different types of the lines. The first one is, this is straight line. This can be in the form of the row and the column. Okay. ओके, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों फॉर्म में हो सकती है, हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली आर द स्ट्रेट लाइंस. जो थोड़ी स्लांटिंग वे में होती है, जो थोड़ी टेढ़ी होती है, जैसे कि हम आपके जो प्लेटफॉर्म होता है, नॉट अ प्लेटफॉर्म, आई एम नॉट गेटिंग द वर्ड, जो हमारा स्लांटिंग, हम लोग वी यूज टू अपने जो व्हीकल्स वगैरह उतारने के लिए, जो हम अपने घर के एंट्रेंस पे लगाते हैं, सो दैट वी कैन ईजिली हमारा अपना व्हीकल अपने घर से बाहर लगा निकाल सके और ऊपर ईजिली चढ़ा सके. Okay, so this is slanting line. The third one is the curved line. Curve doesn't mean ki sirf circle or ho ye koi bhi. Curve means it can be any curve. Theek hai, so these all are the three types of lines. I hope now the concept of line is clear to you all. What is the line? What are different types of lines? A line has no length point. It has no particular length or measurement. So just keep this in your mind properly. Now let's move to the next. That is, अभी हमने किया लाइन, अब देखिए नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डू द लाइन सेगमेंट. नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डू द लाइन सेगमेंट. अब आपको पता लगेगा कि पूरी लाइफ जो अभी आप तक आप लाइन समझते आए हो, दैट इज नॉट अ लाइन, एक्चुअली इट इज अ लाइन सेगमेंट. सो सेकेंड थिंग जिसकी हम बात कर रहे हैं, दैट इज अ लाइन सेगमेंट. वॉट इज लाइन सेगमेंट? लाइन सेगमेंट, दिस इज, दिस फिगर डिनोट्स द लाइन सेगमेंट. जो ये फिगर आपके सामने मैंने बनाई है, ओके, दिस इज द लाइन सेगमेंट. ओके, अब देखिए व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन लाइन एंड लाइन सेगमेंट. जो लाइन सेगमेंट होता है, इट हैज टू एंड
points. A line segment has two end points. Okay, इसकी दो end point. A line segment has two end points. It has length. It has length. इसकी length भी होती है. जितनी आपको line segment चाहिए आप उतनी measurement की line segment है जो draw कर सकते हैं. Okay. सो नाउ वट इज लाइन सेगमेंट. ओके सपोज इट इज आपको बोला जाए ड्रॉ अ लाइन सेगमेंट ऑफ 4 सेंटीमीटर. तो क्वेश्चन में आप देखिए बेटा अपनी बुक में कहीं भी देख लीजिए. यू कैन जस्ट ओपन योर बुक. ओके एंड यू कैन सी एनी वेयर. सो द क्वेश्चन विल बी ड्रॉ अ लाइन सेगमेंट ऑफ 4 सेंटीमीटर. 4 सेंटीमीटर का आपको लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना है, लाइन नहीं ड्रॉ करनी है. सो यू हैव टू मेक अ लाइन सेगमेंट. जस्ट keep this thing in your mind very properly that you have to make line segment. Line नहीं बना, line नहीं लिखी होगी, question में होगा line segment. क्यों? A line के अगर आपको बोला है कि that you have to draw line segment of 4 सेंटीमीटर, but अगर आपको लिखा था draw a line of 4 सेंटीमीटर, question itself is very incorrect. क्यों? Because the line has no end point, so how can you draw a line of 4 सेंटीमीटर? It will be लाइन सेगमेंट ओनली. सो इट विल बी रिटन एज लाइन सेगमेंट ओनली. कभी भी लाइन लिखा नहीं आएगा, इट विल बी लाइन सेगमेंट. जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे 6 सेंटीमीटर की एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ की है. सो द क्वेश्चन इज ड्रॉ अ लाइन सेगमेंट ऑफ 6 सेंटीमीटर. सो आई विल विद द हेल्प ऑफ माई स्केल, अपने स्केल की हेल्प से मैं उसको रखूंगी. आई जस्ट ड्रॉ अ लाइन ऑफ 6 सेंटीमीटर एंड जो उसके दो एंड पॉइंट्स होंगे आई विल मार्क दैम एज ए एंड बी, या कोई भी नाम पी क्यू कुछ भी, एनी नेम यू कैन गिव, एनी अल्फाबेटिकल नेम, एनी अल्फाबेटिकल लेटर यू कैन गिव दैम एज एन एज देयर नेम. ओके सपोज क्वेश्चन है ड्रॉ अ लाइन सेगमेंट ऑफ 4 सेंटीमीटर. The question is draw a line segment of 4 सेंटीमीटर. So what you will do, you will just keep your scale. जो scale का starting point होता है वहां पे एक dot लगाओगे, फिर जहां पे 4 है वहां पे dot लगाओगे, and with the help of scale you are going to mark the and you are going to meet these 2 points. फिर आप इन दो points को क्या करोगे, आपस में meet करोगे. Okay, you will just meet these 2 points. I will make it a little bit darker so that आपको easily नजर आए. तो आप इसको एंड यू विल नेम इट एज पी क्यू और यहां पे 2 पॉइंट्स लगा दोगे जहां पे कि आपकी जो लाइन सेगमेंट की जो लेंथ है वो खत्म होती है. सो दिस इज अ लाइन सेगमेंट ऑफ. ओके नाउ वन मोर थिंग दैट यू हैव टू मेंशन द मेजरमेंट एज वेल, दैट इज 4 सेंटीमीटर. इस तरह से आपका पूरा क्वेश्चन है जो कंप्लीट होगा. ओके ड्रॉ लाइन सेगमेंट ऑफ 4 सेंटीमीटर. लाइन सेगमेंट हैज अ पर्टिकुलर लेंथ, इसकी एक पर्टिकुलर लेंथ होती है एंड इट हैज 2 एंड पॉइंट्स. ओके तो यू वी हैव टू नेम द 2 एंड पॉइंट्स. कोई भी नेम आपको देना मस्ट है एंड यू विल मेंशन द मेजरमेंट एज वेल. सो यू आर गोइंग टू मेंशन द मेजरमेंट ऑफ दैट लाइन सेगमेंट डेफिनेटली. ओके सो दिस इज अ लाइन सेगमेंट. नाउ आई होप द कंसेप्ट ऑफ लाइन एंड लाइन सेगमेंट इज क्लियर टू यू ऑल. नाउ एज इट इज गिवन इन योर बुक, अ पोर्शन ऑफ अ लाइन इज कॉल्ड लाइन सेगमेंट. जो लाइन सेगमेंट है वो लाइन का एक पोर्शन होता है. अ लाइन सेगमेंट हैज 2 एंड पॉइंट्स. ए एंड बी आर एंड पॉइंट्स ऑफ द लाइन सेगमेंट. ए एंड बी आर द एंड पॉइंट्स. जो हम इनके नेम देते हैं, तो बी के हो यहां पे है, ए बी से हो, सो दीज आर द एंड पॉइंट्स ऑफ द लाइन सेगमेंट. ओके इट हैज लेंथ, इसकी एक डेफिनेट लेंथ भी होती है. जैसे कि यहाँ पे ऊपर की 6 सेंटीमीटर, इसकी लेंथ कितनी है, दैट इज 8 6 सेंटीमीटर. इसकी कितनी है, दैट इज 4 सेंटीमीटर. सो इट हैज अ प्रॉपर लेंथ एज वेल. दस अ लाइन सेगमेंट कैन बी मेजर. तो एक लाइन सेगमेंट को मेजर किया जा सकता है. बट यू कांट मेजर अ लाइन, बट यू कैन मेजर अ लाइन सेगमेंट. ओके नाउ द थर्ड वन वॉज रे. थर्ड वन इज रे, जिसकी हम बात कर रहे हैं. द थर्ड वन इज रे. ओके लाइन सेगमेंट, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया एग्जाम्पल आई हैव गिवन दैट आपको क्वेश्चन बोला जाए जस्ट ड्रॉ अ लाइन सेगमेंट ऑफ 5 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर 12 सेंटीमीटर व्हाटएवर इज गिवन.
You have to make the points from the starting of the scale to up to 12 centimeter, the scores there, and after the, and after that you will meet the both the points. Okay, like line ke axis ko line ko dono points ko meet karoge and you will get the line segment. After then you are going to name those two end points as well as you will write the measurement of the line segment. Now the third one is the rail. जब द थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है दैट इज रे. रे इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. अभी हमने क्या लाइन लाइन सेगमेंट एंड द थर्ड वन इज रे. आर ए वाई रे. ओके रे. आई जस्ट ड्रॉ द फिंगर एंड द लाइन स्पेन रे. This is ray. This is a figure that represents ray. ये एक फिगर है जो कि रे रिप्रेजेंट कर रही है. ओके दिस फिगर रिप्रेजेंट्स द रे. सो व्हाट इज इट. देखिए इसका एक इसमें जो हमने एरो लगाया एक ही साइड लगाया है दूसरी जगह हमने क्या लगाया. वी हैव रिटन द डॉट. वी हैव मेड अ डॉट. यहाँ पे हमने दूसरी साइड पर हमने क्या लगाया है डॉट. सो दैट मीन्स अ रे हैज ओनली वन एंड पॉइंट. A ray has one end point. For explaining the ray, I'll just give you a very small example. The ray of sun, the suraj ki roshni. This is the biggest and the easiest example of a ray. The suraj ki roshni hai. That starts with the sun. जो सूरज की रोशनी है वो सन से स्टार्ट होती है लेकिन वो कहाँ खत्म होती है किसी को नहीं पता. बिकॉज देन कभी वो जब वो अर्थ पे आती है तो रिफ्लेक्ट होती है. इट जस्ट कीप्स ऑन रिफ्लेक्टिंग. जो सन की रे होती है वो रिफ्लेक्ट होती है इधर उधर बढ़ती है. कभी आपने देखा होगा अगर आपने कभी शीशा अगर आप सूरज के सामने लेके जाए तो वो जो शीशा चमकता है और उसकी जो रोशनी को सपोज आपने अपने फेस के साथ शीशे को किया है उस ग्लास को तो वो आपके फेस पे रिफ्लेक्ट होगा. सो द रेज ऑफ द सन दे कीप्स ऑन रिफ्लेक्टिंग. सो अ रे हैज ओनली वन एंड पॉइंट एंड इट हैज नो मेजरमेंट. ओके इट हैज नो लेंथ या नो मेजरमेंट. नो लेंथ जस्ट लाइक लाइन्स लाइन. अ रे ऑल्सो डजंट हैव एनी लाइन सॉरी डजंट हैव एनी लेंथ बट इट हैज वन एंड पॉइंट. लाइन का तो कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता बट अ रे हैज अ एंड पॉइंट. जहां से वो स्टार्ट एंड पॉइंट क्या होता है दैट मीन जहां से वो एक्चुअली दैट इज नॉट द एंड पॉइंट इट इज इट्स ओरिजिन पॉइंट. वो इसका ओरिजिन पॉइंट है जहां से वो शुरू हुई है. ओके इसलिए बोलते हैं इट हैज ओनली वन ओरिजिन पॉइंट और वन एंड पॉइंट फ्रॉम विच इट हैज बीन स्टार्टेड. ओके सो दीज आर द थ्री डिफरेंस बिटवीन द लाइन. सो नाउ वी हैव डिस्कवर द लाइन लाइन सेगमेंट एंड द रे. So now these three topics are clear to you. So what is line segment and what is ray. Okay. Now let's move to the next one. That is curves. Okay. The next topic is curves. Okay. Curves can be made in various form. Curves kai tarah se banaye jaate hain. Okay. Curves. C-U-R-V-E-S. That is curves. देखिए मैं ज्योमेट्री टॉपिक में बिफोर स्टार्टिंग द सम देयर आर सर्टेन टॉपिक्स दैट यू मस्ट नो. कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपको पता होने चाहिए टॉपिक स्टार्ट करने से पहले या सम के प्रैक्टिकल स्टार्ट करने से पहले. सो देखिए द कर्व्स. ओके सो देयर आर सिंपल क्लोज्ड कर्व्स. ओके सो देखिए कुछ कर्व्स हैं. सो व्हाट आर द कर्व्स. ओके आई जस्ट शो यू विद द हेल्प ऑफ दीज. This is a curve. Curve means in such a मतलब straight के अलावा जो भी टेढ़ी मेढ़ी लाइन जो होती है that is a curve. Okay? This is also a curve. It's a spherical curve. Okay? These are also curve lines. देखिए ये curve line है जो कि spherical shape में है. This is also a curve line. Okay? Three अलग है जो बड़ी पहले वो ऐसे जाती है then it's this this. Okay? और this is also a curve. This is also a curve. Okay, next. This is also a curve. I'm giving you some of the examples of the curve.
सो ऑल दीज आर द वेरियस शेप्स ऑफ द कर्व. तो कर्व को लेते हो आप कितनी भी शेप्स, यू कैन मेक न्यूमेरस नंबर ऑफ कर्व विद द हेल्प ऑफ बाय मेकिंग वेरियस डायग्राम. तो अलग अलग डायग्राम, अलग अलग शेप्स बना के आप कर्व्स की एग्जाम्पल दे सकते हो. बट जो मेन टॉपिक है इसमें, वॉट इज इट दैट, देखिए देर आर टू टाइप्स ऑफ कर्व, ओपन कर्व्स एंड द क्लोज्ड कर्व्स. सो देर आर टू कर्व्स, टू टाइप्स ऑफ कर्व्स, दैट इज सिंपल क्लोज्ड कर्व्स एंड द ओपन कर्व्स. सो व्हाट आर द ओपन कर्व्स एंड विच वन आर द क्लोज्ड कर्व्स, दिस इज द इंपॉर्टेंट वन. सो देखिए ये सब क्या है. ओके दिस शेप इज क्लोज, जो ये शेप है ये हर तरफ से बंद है. सो दिस शेप इज क्लोज फ्रॉम एवरीवेयर. अब मेरा हाथ लगे हो गया. सो ये पूरी तरफ से बंद है, दैट इज अ क्लोज्ड कर्व. दिस ट्राइंगल इज क्लोज फ्रॉम ऑल थ्री साइड, दिस इज ऑल्सो क्लोज कर्व. दिस इज अ जस्ट अ कर्व, दिस इज एन ओपन कर्व. क्योंकि ये जो फिगर है जो हमने ड्रॉ किया है, दिस इज नॉट क्लोज, ये कहीं से बंद नहीं है. सो दिस इज एन ओपन कर्व. थर्ड, क्लोज कर्व और ओपन कर्व, दिस इज एन ओपन कर्व. कर्व्स लेके, अलग अलग कर्व्स लेके लाइन बनी है, बट ये फिगर है जो क्लोज नहीं है. सो दिस इज एन ओपन कर्व. इट इज अ एग्जाम्पल ऑफ क्लोज्ड कर्व. This is an example of closed curve. अगर आप इसको यहां से ऐसे खोल दीजिए, so it will be an open curve. Okay, now I hope that what are open curves and what are the closed curve, this is clear to you all. Okay, so these are the different shapes. देखिए आपने कहा कि circle है, ये triangle है, ये eight है, but these all are the closed figures. तो इसको हम क्या बोलेंगे, closed curves. And this and this, these are the open ones. क्योंकि इनका जो last point पूरी तरह से बंद नहीं है, so these are the open curves. Okay, so these are the various types of curves. Okay, now the आपको starting में जो points लिखने हैं, that you have to write in your notebook. I'll just write it here and you just note it down on your notebooks. Okay, the beginning of the topic, first of all, you have to write down the line. Certain points that you have to write in your notebook line. It. The first is, it has no end point. Okay, second, it has no length. Okay, example के तौर पे आप वहां पे figure बनाएंगे, you will just make it like this. Just make a line, meet two arrows on the both side. So this is an example of a line. Okay? And you will name it as A. And आपको इसको लाइन को मेंशन भी, you have to name it as well. That is A and B. Second is line. Segment. Second is line segment. The first is, it has two end points. It has two end points. Okay. It has length, इसकी length भी होती है. For example, you are going to make a line like this from this point to this. Name it as P and Q and write the measurement, that is just write it at 6 cm. Okay, so this thing you have to write in your notebook. Okay, so you can just pause it here and write note it down. Okay, one more point that you have to write in your notebook. The third one is the ray. The third one is ray. तीसरी जिसकी हम बात करें वो क्या है? The next is ray. देखिए, it has one and point. Second, it has
no length. Okay, next just give an example, like make a dot and pass a line through it, and here you have to write only, आपको रे को सिर्फ एक ही पॉइंट पे नेम देना है जहां पे, दैट इज रे एस, दैट इज रे एस, इसको बोलेंगे ये रे है एस. ओके, इसकी कोई लेंथ भी नहीं है, दैट इज अ रे एस. ओके, सो दिस इज द थ्री पॉइंट्स दैट यू हैव टू राइट डाउन. ओके, देयर आर सर्टेन अदर टॉपिक्स जो कि हम अपने अपने बाकी टॉपिक्स आगे उसमें एक दो दिन तक थोड़ा आपको इंट्रोडक्शन ज्योमेट्री की देंगे, एंड देन वी विल स्टार्ट विद एक्सरसाइज. ओके, सो दीज थ्री पॉइंट्स यू हैव टू नोट डाउन इन योर नोटबुक. ओके, सो यू जस्ट राइट इट इन योर नोटबुक प्रॉपरली. ओके क्लास, सो विद दिस आई एम जस्ट एंडिंग द सेशन हियर ओनली, सो आई विल सी यू अगेन वेरी सून इन अवर नेक्स्ट सेशन. सो टिल देन एवरीबॉडी हैव अ गुड डे.